इसमें दोनों बंद कर लेंगे अपना ट्राई और ट्यूब चेक करना तो ट्यूब डालनी है तो कौन दाल को है हमारे पास। तो पहले क्या करने लगे हो? वॉशिंग के लिए। चलो ठीक है, भेजो वॉशिंग के लिए। हाँ सोनू, साइकिल रेडी है? क्या क्या हो गया? डाल दी, सर्विस कर दी, पंचर चेक कर ली और बाकी पॉलिश पॉलिश होगी साइकिल?